आप लोगों में दम है तो ये बताकर दिखाओ, इसे कट करने के बाद व्हाइट रंग निकलेगा या हरा रंग। जिनको लगता है इसके अंदर से व्हाइट निकलेगा वो लोग लाइक करके कमेंट में W लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर से हरा रंग निकलेगा वो लोग सब्सक्राइब करके कमेंट में G लिखे। चलो अब इसे काट कर देखते हैं। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हर कोई लाइक करता है। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक और सब्सक्राइब करता है, और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करो। और ये क्या दोस्तों, इसमें से तो व्हाइट रंग निकला। व्हाइट रंग किसको किसको पसंद है कमेंट करो।